कार्डियोवैस्कुलर सिस्टम का। कार्डियोवैस्कुलर सिस्टम का दूसरा नाम क्या है? सर्कुलेटरी सिस्टम। सी फॉर क्या? कार्डियो। भी फॉर वैस्कुलर। अब कार्डियो मीन्स क्या होता है? हार्ट। वैस्कुलर मीन्स क्या होता है? वेसल्स। राइट। अब हम लोग हार्ट के बारे में देखते हैं। हार्ट, जैसे कार्डियोवैस्कुलर सिस्टम में हम लोग दो चीज पढ़ेंगे। क्या? दो चीज पढ़ेंगे, एक हार्ट, एक वेसल्स। हार्ट का काम क्या है? ब्लड को पंप करना। और वेसल्स का काम क्या है? पंप करने के बाद ब्लड को दूसरे ऑर्गन तक पहुंचाने का। वेसल्स का। तो हार्ट का काम क्या है? एज मोटर वर्क। एज मोटर वर्क। और वेसल्स का काम क्या है? एज ट्रांसपोर्टेशन। ट्रांसपोर्टेशन वर्क है। किसका? वेसल्स का काम। ठीक है। अब हम लोग देखते हैं द ह्यूमन बॉडी। द ह्यूमन बॉडी कंटेन ब्लड। कंटेन ब्लड 5 to 6 लीटर। कितना? 5 से 6 लीटर। 5 से 6 लीटर ब्लड कंटेन करता है। अब जैसे कि एडल्ट और न्यूबॉर्न, इसमें कितना होगा? 80 ml पर केजी। कितना? 80 ml पर केजी। अब जैसे ये वेसल्स है। वेसल्स का काम क्या है? वेसल्स इज रिजर्वायर ऑफ ब्लड। वेसल्स क्या है? रिजर्वायर ऑफ ब्लड। और ब्लड क्या है? ब्लड, ब्लड लाइफ के लिए क्या है? ब्लड इज रिवर ऑफ लाइफ। ब्लड इज रिवर ऑफ लाइफ। और क्या? हार्ट एक क्या है? हार्ट इज वाइटल ऑर्गन, जिसको बोलते हैं महत्वपूर्ण अंग। हार्ट नहीं होगा तो ब्लड एक जगह से दूसरे जगह ब्लड का सप्लाई नहीं होगा। ओके। पॉइंट देखेंगे। द फ्लैटेंड द फ्लैटेंड पार्ट ऑफ हार्ट। द फ्लैटेंड पार्ट ऑफ हार्ट, ये जो पार्ट है ये फ्लैटेंड पार्ट है। इसको हम लोग क्या बोलते हैं? नॉन एज बेस ऑफ हार्ट। क्या बोलते हैं? नॉन एज बेस ऑफ हार्ट। ये क्या बनाता है? विच फॉर्म राइट एटेरियम एंड लेफ्ट एटेरियम। ओके। अब ये कहाँ से एक्सटेंड होता है? बेस एक्सटेंड फ्रॉम सेकेंड रिब। सेकेंड रिब्स। सेकेंड रिब से ये स्टार्ट होता है। ठीक है। अब ये बेस का हो गया। हार्ट में दो, एक बेस हो गया, एक अपेक्स हो गया। ये जैसे कि राइट एटेरियम हो गया, लेफ्ट एटेरियम, राइट वेंट्रिकल, और ये लेफ्ट वेंट्रिकल हो गया। ठीक है। तो ऊपर वाला जो हार्ट का सुपेरियर सरफेस, सुपेरियर बॉर्डर में जो है उसको हम लोग बेस बोलते हैं। और इन्फीरियर बॉर्डर का जो पॉइंटेड पार्ट है उसको हम लोग अपेक्स बोलते हैं। ठीक है। अब अपेक्स के बारे में देखते हैं। द पॉइंटेड पार्ट ऑफ हार्ट known as apex of
हार्ट। द पॉइंटेड पार्ट, ये जो पॉइंटेड पार्ट है इसको हम लोग क्या बोलते हैं? अपेक्स। और इस जो फ्लैटेंड पार्ट है उसको हम लोग क्या बोलते हैं? बेस। बेस हमेशा सुपेरियर बॉर्डर की ओर होगा और अपेक्स जो है इंफीरियर बॉर्डर की ओर होगा। किसका? हार्ट का। ये अपेक्स कहां पर है? द अपेक्स इज 9 लेफ्ट ऑफ स्टर्नम। कहाँ? लेफ्ट ऑफ स्टर्नम। ठीक है। ये क्या करता है? विच फॉर्म लेफ्ट वेंट्रिकल। विच फॉर्म लेफ्ट वेंट्रिकल। ये क्या बनाता है? लेफ्ट वेंट्रिकल बनाता है। और ये कहां तक जाके ये होता है? अपेक्स situated at the level of fifth intercostal space। कहां पर? अपेक्स कहां पर सिचुएटेड है? अपेक्स इज सिचुएटेड फिफ्थ इंटरकोस्टल स्पेस। ओके, राइट। चलिए अब नेक्स्ट देखते हैं। द हार्ट इज रफली कॉन शेप विच इज हॉलो मस्कुलर ऑर्गेन। हार्ट का क्या शेप है? द हार्ट इज रफली कॉन शेप्ड। क्या है? कौन शेप्ड का है? विच इज हॉलो मस्कुलर ऑर्गेन। कौन सा ऑर्गेन है ये? हॉलो मस्कुलर ऑर्गेन है। चलिए फिर नेक्स्ट पॉइंट बात करते हैं। द हार्ट डेवलप फ्रॉम मीजोडर्म। मीजोडर्म सेल से डेवलप होता है। कौन? हार्ट। कहाँ से? मीजोडर्म से। द फर्स्ट हार्ट बीट स्टार्ट एट 3 वीक्स आने की 21 डेज आफ्टर कंसेप्शन। ओके, कब? द फर्स्ट हार्ट बीट स्टार्टेड 3rd वीक यानी 21 डेज आफ्टर कंसेप्शन। ठीक है। नेक्स्ट, द हार्ट फुल्ली developed at 10th week of pregnancy. Okay, the fetal heart rate hereby a stethoscope at 18 to 20 वीक्स। देखते हैं नॉर्मल एडल्ट हार्ट रेट। हार्ट रेट कितना होता है? 60 to 100 बीट पर मिनट। 60 से यदि पल्स कम आ रहा है हार्ट रेट तो हम लोग इसको बोलते हैं ब्रेडी कार्डिया। और इससे 100 से आगे जा रहा है हार्ट रेट तो हम लोग इस कंडीशन को बोलते हैं टेकी कार्डिया। कौन सा कार्डिया? टेकी कार्डिया। ओके, ये नॉर्मल एडल्ट का हो गया। नॉर्मल फिटल हार्ट रेट कितना होगा? 120 टू 160 बीट पर मिनट। इससे नीचे जाएगा, 120 बीट से नीचे जाएगा तो हम लोग ब्रेडी
कार्डिया कहेंगे। और 160 से ज़्यादा हार्ट रेट जा रहा है तो उस कंडीशन को हम लोग बोलते हैं टेकी कार्डिया। हार्ट हैज 4 चैम्बर। कितना चैम्बर होता है हार्ट में? 4 चैम्बर होता है। हार्ट हैज 4 चैम्बर। राइट एटेरियम, राइट वेंट्रिकल, लेफ्ट एटेरियम, लेफ्ट वेंट्रिकल। ये हार्ट है। राइट एटेरियम, लेफ्ट एटेरियम, राइट वेंट्रिकल, और ये है लेफ्ट वेंट्रिकल। ओके। हार्ट में कितना चैम्बर होता है? 4 चैम्बर होता है, 2 आर्टेरियम, 2 वेंट्रिकल। अब हम लोग देखते हैं डायमेंशन ऑफ हार्ट। डायमेंशन ऑफ हार्ट। डायमेंशन ऑफ हार्ट में 12 सेंटीमीटर लॉन्ग, 9 सेंटीमीटर विथ, और 6 सेंटीमीटर है इसका थिकनेस। हम लोग बात करते हैं वेट ऑफ हार्ट। वेट ऑफ हार्ट, वेट ऑफ हार्ट अबाउट 310 ग्राम इन मेल, अबाउट 225 ग्राम इन फीमेल। ओके। कितना? मेल के एडल्ट का कितना होता है? 310 ग्राम, और फीमेल में 225 ग्राम। ओके। पोजीशन नेक्स्ट पॉइंट हम लोग देखते हैं पोजीशन ऑफ हार्ट। हार्ट का क्या पोजीशन है, किस जगह पर वो सिचुएटेड है? द हार्ट इज लोकेटेड इन थोरेसिक कैविटी। कहाँ पर सिचुएटेड है? थोरेसिक कैविटी में। थोरेसिक कैविटी कौन सा है? ये जो रीजन है चेस्ट रीजन का, इसको हम लोग बोलते हैं थोरेसिक कैविटी। द हार्ट इज obliquely in thoracic cavity। कहाँ? obliquely in thoracic cavity in mediastinum, a space between lungs, a space between lungs, slightly left of sternum। कहाँ पर? लेफ्ट ऑफ sternum, जस्ट बिलो द निप्पल। जस्ट बिलो द निप्पल। हार्ट थोरेसिक कैविटी में सिचुएटेड है, और ये ऑब्लिकली इन थोरेसिक कैविटी, ऑब्लिकली थोरेसिक कैविटी इन मीडियास्टिनम, स्पेस बिटवीन लंग्स, दोनों लंग्स के बीच में सिचुएटेड है हार्ट। स्लाइटली लेफ्ट ऑफ स्टर्नम, मतलब ज़्यादा लेफ्ट की ओर है। ठीक है, ज़्यादा लेफ्ट की ओर है। जिसका हार्ट राइट की ओर होता है उसको हम लोग बोलते हैं डेक्स्ट्रोकार्डिया। कौन सा कार्डिया? डेक्स्ट्रोकार्डिया, जस्ट बिलो द निप्पल। ओके। लेयर्स ऑफ हार्ट। हार्ट में कितना लेयर्स होता है? कितना लेयर्स से वो हार्ट बना हुआ है? कंपोज्ड ऑफ
3 layers of टिश्यू। कितना लेयर से बना है? 3 लेयर से बना हुआ है। फर्स्ट वन इज पेरिकार्डियम, सेकेंड वन मायोकार्डियम, थर्ड है इंडोकार्डियम। ठीक है, इसको हम लोग बोलते हैं आउटर, मिडिल, इनर लेयर। ठीक है, हार्ट में कितना लेयर होता है? 3 लेयर, पेरिकार्डियम, मायोकार्डियम और इंडोकार्डियम। सबसे पहले हम लोग देखते हैं पेरिकार्डियम। पेरिकार्डियम, पेरिकार्डियम में 2 लेयर होता है। एक होता है पेराइटल लेयर्स और दूसरा होता है विसेरल लेयर्स। कौन कौन सा लेयर? पेराइटल लेयर्स और एक विसेरल लेयर्स। ये दोनों मिलकर क्या बनाता है? क्रिएट प्रोटेक्टिव सैक। क्या बनाता है? प्रोटेक्टिव सैक बनाता है। क्या बोलते हैं हम लोग? दैट इज कॉल्ड पेरिकार्डियल स्पेस, which filled with पेरिकार्डियल फ्लूइड। कितना होता है? अबाउट 5 to 20। क्या है? फंक्शन क्या है? नंबर 1 फंक्शन टू हेल्प इन lubricating, to protect from friction, घर्षण से बचाता है। जैसे पेरिकार्डियम में 2 लेयर होता है, एक पेराइटल लेयर, एक विसेरल लेयर। ये दोनों लेयर का बीच को हम लोग बोलते हैं पेरिकार्डियल स्पेस। उस पेरिकार्डियल स्पेस में फ्लूइड फिल्ड होता है जिसका नाम है पेरिकार्डियल फ्लूइड। वो पेरिकार्डियल फ्लूइड का काम क्या है? जब हार्ट का कॉन्ट्रैक्शन होता है, रिलैक्सेशन होता है, उस टाइम वो हेल्प करता है। अब उसमें कितना पेरिकार्डियल फ्लूइड होता है? 5 to 20 ml फिल्ड होता है। किसमें? पेरिकार्डियल स्पेस में। ठीक है, इनर लाइनिंग, जिसको हम लोग बोलते हैं इंडोकार्डियम। इंडोकार्डियम, इंडोकार्डियम क्या है? इंडोकार्डियम एक इंडोथेलियल इनर लाइनिंग ऑफ इनर चैम्बर्स एंड valves। ओके, अब हम लोग नेक्स्ट हेडिंग में देखेंगे इंटीरियर ऑफ हार्ट, हार्ट के अंदर का स्ट्रक्चर। तो हेडिंग लगाइए, इंटीरियर ऑफ हार्ट, इंटीरियर ऑफ हार्ट। इसमें देखते हैं द हार्ट इज divided into right and left। The heart is divided into right and left, which divided by septum। कौन? सेप्टम। ये जैसे कि हार्ट है, ये 4 चैम्बर हो गया।
ये राइट हो गया, ये लेफ्ट हो गया। तो ये लेफ्ट और राइट को जो डिवाइडेड कर रहा है उसका नाम क्या है? सेप्टम। ये जो है इसको हम लोग बोलते हैं सेप्टम, चैम्बर ऑफ हार्ट। चैम्बर्स ऑफ हार्ट। हार्ट में कितना चैम्बर्स होता है? 4 चैम्बर्स होता है। राइट एटेरियम, राइट वेंट्रिकल, लेफ्ट एटेरियम, लेफ्ट वेंट्रिकल। ये 4 चैम्बर है। कितना चैम्बर है हार्ट में? 4 चैम्बर है। राइट एटेरियम, राइट वेंट्रिकल, लेफ्ट एटेरियम, लेफ्ट वेंट्रिकल। ओके। अब हम लोग एक एक करके हम लोग देखते हैं। जैसे राइट एटेरियम है, राइट एटेरियम का क्या काम है, राइट वेंट्रिकल का काम काम क्या है, लेफ्ट एटेरियम का काम क्या है, और लेफ्ट वेंट्रिकल का काम क्या है। तो सबसे पहले फर्स्ट में है राइट राइट एटेरियम। राइट एटेरियम ये क्या करता है? रिसीव deoxygenated blood from superior vena cava and inferior vena cava से। कहाँ से? सुपेरियर और इन्फेरियर वेना केवा से डीऑक्सीजनेटेड ब्लड रिसीव करता है। कौन? राइट अटेरियम। अब राइट अटेरियम का एवरेज थिकनेस क्या है? 2 to 3 mm। कितना इसका एवरेज थिकनेस है? 2 to 3 mm इसका थिकनेस है। किसका? राइट अटेरियम। राइट वेंट्रिकल के बारे में हम लोग देखते हैं। राइट वेंट्रिकल का फंक्शन, deoxygenated blood pump to the lungs। किसको दे रहा है? लंग्स को। बाय पल्मोनरी आर्टरी फॉर ऑक्सीजनेशन इनटू द लंग्स। ओके। अब इसका थिकनेस क्या है? थिकनेस 2 to 3 mm। राइट वेंट्रिकल का थिकनेस कितना है? 2 to 3 एटेरियम। किसका बात करते हैं? लेफ्ट एटेरियम का जो चौथा चैम्बर है, लेफ्ट एटेरियम। लेफ्ट एटेरियम क्या करता है? रिसीव ऑक्सीजनेटेड ब्लड फ्रॉम लंग्स बाय पल्मोनरी वेन। इसका थिकनेस कितना होगा? थिकनेस 2 to 3 mm। थिकनेस कितना है? 2 to 3 mm। अब हम लोग फोर्थ वेंट्रिकल देखते हैं जिसका नाम है लेफ्ट वेंट्रिकल। लेफ्ट वेंट्रिकल
अब हम लोग नेक्स्ट बात करते हैं लेफ्ट वेंट्रिकल। लेफ्ट वेंट्रिकल का थिकनेस कितना होता है? 10 to 15 mm। कितना? 10 to 15 mm। लेफ्ट वेंट्रिकल का काम क्या है? ऑक्सीजनेटेड ब्लड पंप up to the body main artery called aorta। क्या बोलते हैं? called aorta। then systemic circulation। लेफ्ट वेंट्रिकल का काम क्या है? वो ऑक्सीजनेटेड ब्लड को पंप करता है, किसको? मेन आर्टरी को, जिसको हम लोग बोलते हैं अयोर्टा। इसके बाद वो वाल्व ऑफ हार्ट, वाल्व ऑफ हार्ट। वाल्व ऑफ हार्ट। तो सबसे पहले वाल्व का नाम क्या है? ट्राइकस्पिड वाल्व। क्या नाम है? ट्राइकस्पिड वाल्व। इसको हम लोग दूसरा क्या बोलते हैं? राइट अट्रियोवेंट्रिकुलर वाल्व। ठीक है। अब सेकंड क्या है? पल्मोनरी वाल्व। थर्ड क्या है? माइट्रल वाल्व, जिसको हम लोग बोलते हैं लेफ्ट एट्रियोवेंट्रिकुलर वाल्व। और फोर्थ नंबर में क्या है? फोर्थ में आरोटिक वाल्व। ये चार वाल्व है: ट्राइकस्पिड वाल्व, पल्मोनरी वाल्व, माइट्रल वाल्व एंड आरोटिक वाल्व। ठीक है। अब ये ट्राइकस्पिड वाल्व जो है, ये किसके बीच में है? बिटवीन राइट एटेरियम एंड राइट वेंट्रिकल। ठीक है। ये पल्मोनरी वाल्व किसके बीच में है? बिटवीन राइट वेंट्रिकल एंड पल्मोनरी आर्टरी के बीच में है। माइट्रल वाल्व किसके बीच में है? बिटवीन लेफ्ट एटेरियम एंड लेफ्ट वेंट्रिकल के बीच में है। और आरोटिक वाल्व किसके बीच में है? बिटवीन लेफ्ट वेंट्रिकल। चलिए दोस्त, अब हम लोग देखते हैं हार्ट साउंड। हार्ट साउंड कैसे हम लोग को सुनाई देता है? तो हार्ट साउंड, टू साउंड, लब एंड डब। लब डब, लब डब का आवाज आता है। तो हम लोग कब सुनते हैं? हियर्ड बाय स्टेथोस्कोप। स्टेथोस्कोप से जब हम लोग चेस्ट का रीजन में एपिकल पल्स सुनेंगे तो लब डब का आवाज सुनाई देगा। तो उसको हम लोग क्या बोलते हैं? हार्ट साउंड बोलते हैं। अब नोट में देखिए, नोट में क्या है? द हार्ट साउंड प्रोड्यूस्ड बाय क्लोजिंग ऑफ हार्ट वाल्व। हार्ट वाल्व कब सुनाई देता है? हार्ट का साउंड कब सुनाई देता है? जब वाल्व का क्लोजिंग होता है, तब हार्ट साउंड सुनाई देता है। तो फर्स्ट हार्ट साउंड सुनाई हम लोग को कब देगा? प्रोड्यूस्ड बाय क्लोजर ऑफ अट्रियोवेंट्रिकुलर वाल्व। अट्रियोवेंट्रिकुलर वाल्व का जब क्लोजिंग होगा तो फर्स्ट हार्ट साउंड सुनाई देगा। और सेकेंड हार्ट साउंड सुनाई हम लोग को कब देगा? प्रोड्यूस्ड बाय क्लोजर ऑफ सेमिनुलार वाल्व।
सेमिनुलर valve में aortic एंड पल्मोनरी valve आता है। क्या क्या आता है? aortic एंड पल्मोनरी valve को हम लोग सेमिनुलर valve बोलते हैं। जब इसका ये aortic valve और पल्मोनरी valve का क्लोजिंग होता है तो हम लोग को क्लासिकल हार्ट साउंड सुनाई देता है। कौन सा साउंड? क्लासिकल हार्ट साउंड सुनाई देता है। ये जो पूरा टॉपिक हम बताएं, इसको आप लोग दिन भर में एक बार कभी भी पढ़ लीजिए। ये 5 दिन तक इसको पढ़िए और ये कंप्लीट कर दीजिए। ठीक है, इसमें है कि ये पूरा यूनिवर्सिटी का पेपर इसमें कंप्लीट होगा। ओके, थैंक यू।